सर्दी आते ही सबके घर में यही आवाज़ सुनाई देती है, बच्चा खाँस रहा है, जवान खाँस रहा है, बूढ़ा खाँस रहा है। तो इसी को दूर करने के लिए मेरी नानी ने एक नुस्ख़ा बताया था जो मैं हमेशा बनाती हूँ। तो इसमें अदरक, हल्दी, काली मिर्ची और थोड़ा-सा मैंने अजवाइन डाल के इसे अच्छी तरीके से पानी को उबाल लिया है 5 मिनट तक। देन उसमें थोड़ा-सा शहद डालेंगे ताकि बच्चे भी अच्छी तरीके से पी लें। तो हानिया 2 तरीके से पी लेती है माशाल्लाह से, उसे दवा के ढक्कन से पिलाओ तो भी वो पी लेती है, एंड अगर चम्मच से स्पून से पिलाओ तो भी वो पी लेती है। तो अगर आपके घर में बच्चे हैं तो एक बार ज़रूर से पिलाना। तो अगर सर्दी होने वाली रहेगी तो भी नहीं होगी। एंड आप देख सकते हो बच्चों को भी बहुत पसंद आ रहा है। ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, बाय।